अरे कोई तो मेरी मदद कर दो। अब कैसे घर जाऊंगा मैं? अरे बुढ़िया, बीच सड़क में क्या कर रहे हो? हट जाओ रास्ते से। अपनी जुबान संभाल के बात करो सामू। क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता मेरा दादी कितना तकलीफ में है? अगर इतना ही प्यार करते हो दादी से तो घर में बैठा के क्यों नहीं रखते? यार मैं अपनी दादी को कितनी बार बोला है तुम काम करने के लिए खेत में मत जाया करो, तुम अब बूढ़ी हो चुकी हो, लेकिन मेरी दादी तो मानता ही नहीं है। और उस घमंडी सामू ने तो मेरी दादी को बहुत बुरा भला कह दिया है। अगर उस सामू का घमंड आज सुर सुर ना कर दिया ना तो मेरा नाम भी रामू नहीं। चलो मैं दादी के लिए एक रोबोट बना लेता हूँ ताकि दादी को काम करना ना पड़े। वैसे दोस्तों एक बात कहूँ, क्या आपका भी दादी जिंदा है? कमेंट करके जरूर बताना। और हाँ, मैं इतनी मेहनत करके रोबोट को बना रहा हूँ, तब तक आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बस एक बटन ही तो दबाना है। चलो ये रोबोट बन गया, दादी देख के बहुत ही खुश हो जाएगी। रामू ये तो चल भी रहा है।